गाइस एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट हो गया। ओ माय गॉड, ये क्या हो गया? ओ भाई, तोते का एक्सीडेंट हुआ यार, क्या हो गया? बाकी बात कुछ यूं है, हमने अपने प्यारे से मिट्ठू को हमने होम मेड ट्रक के अंदर बिठाया। बहुत ही ज़बरदस्त ट्रक था, ये सैर भी कर रहा था। फिर हमने लॉन्ग ट्रिप के ऊपर भेज दिया। ये आप देख सकते हैं, ये खुद रुकवाएगा, इसने जहाँ पे रुकना होगा। ये सेठी है यहाँ पे, पकड़ लेगा, रोक दे रोक दे। ये रुक गया और बगैर पैसे दिया भाई ये निकल भी गया। पैसे भी नहीं, पैसे मांग रहे हैं, काट रही है। खैर, अब इसने टायर पकड़ा हुआ था, हमने इसको फिर अलग करा, हमने इसके सेल डाले। अब आएगा इसका एक्सीडेंट वाला सीन। एक्सीडेंट बस बेचारे के लग गई यार, बहुत ज़ोर से इसके लगी है। क्या लगी है तो यही जाने, बेजुबान जानवर है। लेकिन हमने इसको थोड़ी बहुत हमने सैर कराई। ये हमने अब हमारे ये बंदे ने पकड़ा, अब हमने सीधा भेज दिया। अब आएगा एक्सीडेंट वाला सीन। नोई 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 धड़।